रेत के विशाल समुद्र में एक प्यारा तोता रहता था। उसने कई अंडे दिए थे जिनसे कुछ दिनों में चूजे बाहर निकले, लेकिन रेगिस्तान में नन्हे चूजे प्यास से बेहाल थे। एक दिन माँ तोता पानी की तलाश में निकली। दूर कहीं थोड़ा सा पानी मिला। जैसे ही तोता पानी के पास आया, तभी अचानक एक बड़े बाज ने माँ तोता पर हमला कर दिया और बेचारा तोता बाज के एक ही हमले में भगवान को प्यारा हो गया। इधर तोता के चूजे अपनी माँ का इंतजार कर रहे थे। कुछ दिन बीत गए, चूजे रोते रहे लेकिन कोई नहीं आया। फिर एक दिन एक दादी आती है और बेचारे नन्हे चूजों को पानी पिलाती है, और ये सब कुछ देखकर माँ तोता की आत्मा रोने लगती है। लेकिन अभी तक किसी ने भी लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।